कि आप देख रहे हैं कि लेक व्यू रेजिडेंशिया का दूसरे फ्लोर की छत डलने वाली है इंशाल्लाह ताला। कॉलम बन चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह काम जारी है। ये फ़र्स्ट एवर फर्निश प्रोजेक्ट है जो बहरिया टाउन कराची में डिलीवर होगा लेक व्यू रेजिडेंशिया के नाम से। अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोजेक्ट कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स का प्रोजेक्ट है और लेक व्यू फेसिंग है। सामने इसके ये 4 लेक्स से गुज़र रही है और इसकी वसी पार्किंग है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे फ्रंट साइड पे इसकी अच्छी पार्किंग का स्पेस है। साथ ही हमारा प्रोजेक्ट बन रहा है ये टेक मॉल आप देख सकते हैं कि डॉक्टर प्लाज़ा के से पहले डॉक्टर प्लाज़ा बन रहा है, फिर टेक मॉल बन रहा है। डॉक्टर प्लाज़ा की अगर बात करते हैं तो डॉक्टर प्लाज़ा फर्स्ट मेडिकल प्लेटफॉर्म एक लेके आ रहा है जो कि कैलिफोर्निया बिल्डर्स ने एक डॉक्टर्स को एक प्लेटफॉर्म दिया है कि वो यहाँ पर आके अपनी प्रैक्टिसिंग और अपना शॉप शोरूम्स वगैरह बुक करवा सकते हैं। ग्राउंड प्लस 7 का प्रोजेक्ट है ये, कमर्शियल प्रोजेक्ट जो कि जिसका काम भी अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सी कुछ इंटरनल रीजंस की वजह से थोड़ा सा रुक गया था और फ्लड की वजह से और जो थोड़े से माशी मामलात आए पाकिस्तान में, उसकी वजह थोड़ा सा रुक गया था मामला उसका ड्यू टू सम अदर रीज़न एज़ वेल। तो अब ये ग्राउंड फ्लोर इसका अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जल्दी छत डल जाएगी ग्राउंड फ्लोर की और आप देख सकते हैं कि इधर भी काम जारी है अल्हम्दुलिल्लाह। पोरिंग हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी एक लेंथी प्रोसीजर होता है आर्किटेक्चर ड्राइंग के बाद, फाइलिंग के बाद, एक डिगिंग होने के बाद यहाँ तक पहुँचने में एक लेंथी प्रोसीजर है। तो राफ्ट की इसकी पोरिंग हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसका काम प्रोग्रेस डे बाय डे मिलेगी इंशाल्लाह ताला। तो मज़ीद ये कि आप मेरे पेज पे चैनल के ऊपर भी आप देख सकते हैं इसकी अपडेट्स। साथ ही ये प्रोजेक्ट टेक मॉल बन रहा है जिसकी 6ठे फ्लोर के अभी अल्हम्दुलिल्लाह छत डलने वाली है। तो सरिया बन रहा है अभी, सामने मज़दूर भी काम कर रहे हैं, आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। टेक मॉल लार्जेस्ट इलेक्ट्रॉनिक मार्केट बनने वाली है। ये भी एक प्रोजेक्ट है कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स का जो कि कमर्शियल प्रोजेक्ट है। 2 कमर्शियल प्रोजेक्ट्स हैं हमारे यहाँ पर, टेक मॉल और डॉक्टर प्लाज़ा और एक लेक व्यू रेजिडेंशिया। तो टेक मॉल ये एक कमर्शियल हब बनने वाला है। ये मिडवे ए और बी कमर्शियल के पास है। तो ये राउंड अबाउट मेन मलिक स्क्वायर राउंड अबाउट के ऊपर ये इसकी लोकेशन है और अल्हम्दुलिल्लाह ग्राउंड प्लस 12 का प्रोजेक्ट बनेगा। ये एक अलग ही शाहकार होगा बहरिया के अंदर। बहुत सारे अट्रैक्शन प्लेसेस तो हैं बट ये भी एक अट्रैक्शन प्लेस बनेगा इंशाल्लाह ताला। तो यहाँ पे भी लोगों ने अपनी इन्वेस्टमेंट्स की हैं और आज वो प्लस में है। मगर जिस हिसाब से पर स्क्वायर फीट उन्होंने शॉप या शोरूम अपना बुक करवाया था या कोई कॉर्पोरेट ऑफिस बुक करवाया था, तो आज ये रेट बढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मार्केट में कंस्ट्रक्शन का काम भी जारी है और टेक मॉल पे भी काम जारी है। तो मज़ीद इंशाअल्लाह ताला वीडियो अच्छी आपको मिलती रहेंगी। मेरे पेज को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह।